नमस्ते। कैसे हो आप लोग। और आज दिन के बज रहे हैं 1 और ये देखिए धूप भी लगी है और बारिश भी हो रही है। और यहाँ पे मैंने लगाया है खूबसूरत सा मिली का पौधा। तो इस पे इतने कांटे हैं, जब सिर्फ इस पे कांटे रहते हैं तो ये पौधा बिल्कुल भी देखने का मन नहीं करता है। लेकिन ये देखिए कितने सुंदर लग रहा है, जिसके फ्लावर हैं ऐसा लग रहा है कि गुलाब खिल रखे हैं, और दूर से तो और भी सुंदर लग रहा है ये। तो इसीलिए कहा गया है कि कभी किसी के अंदर कुछ बुराई देख के उसका आकलन नहीं करना चाहिए। किसी में कुछ बुराई है तो अच्छाई भी ज़रूर होती है। ये देखिए, और कांटे इस कितने खतरनाक है, पूछिए मत।